तो इस वीडियो में मैं एबनॉर्मल हार्ट साउंड है जितनी भी सबके बारे में बातचीत करने वाला हूँ। तो हेडिंग रहेगी इसमें एबनॉर्मल हार्ट साउंड। एबनॉर्मल हार्ट साउंड में मैं सारे जितने भी हो सकते हैं मैं सबकी बात करूँगा। जैसे मैं S1 S2 के बारे में बातचीत करूँगा, जैसे मैंने करी नहीं थी इस समय कि लाउड S1 S2 भी तो हो सकता है। हालांकि नॉर्मल चीज़ आपको पता रहेगी कि S1 S2 किस जगह मिलते हैं, उससे आप पता लगा सकते हैं। तो S1 की बात करें, लाउड S1 की बात करें, S1 में पहले बात करें लाउड S1। तो लाउड S1 के बारे में बातचीत करें तो ये चीज़ तो पता ही है कि S1 S2 किसके कारण होते हैं। जैसे माइट्रा ट्राइकस्पेड स्टेनोसिस, वो माइट्रा ट्राइकस्पेड क्लोजर के कारण होते हैं। तो माइट्रा ट्राइकस्पेड यदि स्टेनोसिस होगा, सिंपल सी बात है उनकी साउंड तेज आएगी। सिंपल सी बात है, बता रही जरूरत नहीं है। ये चीज़ आप समझ गए, माइट्रो ट्राइकस्पेड बहुत क्लोज होंगे तो सिंपल सी बात है उनकी आवाज़ तेज आएगी एक तरीके से। या फिर मेन चीज़ इसमें दी जाती है, वो ये दी जाती है एक तरीके से कि सिंपल सी बात है, मेन चीज़ इसमें जो दी जाती है जैसे मेन वो दी जाती है टेकिकार्डिया से। ये तो थोड़ा सा इजी लॉजिक होता है पहचानने के लिए, वो रहता है एक तरीके ट्रैकिकार्डिया। टैकीकार्डिया से आप कैसे पहचानते हैं एक तरीके से, क्योंकि सिंपल सी बात है जो हमारी हार्ट रेट है उसका बिल्कुल इन्वर्स रिलेशन होता है। इस तरीके मतलब हार्ट रेट है उसका क्या एक तरीके से प्रॉपर रिलेशन रहता है, क्योंकि जो इंटेंसिटी है वो क्या मान के चले, अब स्पीड जो वाल्व क्लोजर होगी कब बढ़ेगी, जब से टैकीकार्डिया होगा तो जिसके कारण क्या एक तरीके से, जिसके कारण क्या होता है स्पीड ऑफ वाल्व क्लोजर बढ़ जाती है, वाल्व जल्दी जल्दी क्लोज होंगे, जिसके कारण क्या होगा एक तरीके से जो हमारा एक तरीके से क्या होगा, एक तरीके से जो इंटेंसिटी है वो बढ़ जाएगी, इंटेंसिटी बढ़ जाएगी टैकीकार्डिया में। टैकीकार्डिया से दिखा सकते हैं कि पी आर इंटरवल के एक तरीके से विपरीत था हार्ट रेट हमारा, पी आर इंटरवल के एकदम विपरीत रहता है, जिसके कारण लगा सकते हैं हम क्या निकाल सकते हैं एक तरीके से हार्ट रेट इसमें किसमें क्या ज़्यादा हो रही है। तो इसलिए शॉर्ट पी आर इंटरवल निकाल सकते हैं डिजीज के नाम पे। शॉर्ट पी आर इंटरवल किसमें रहता है हमारा, वुल्फ पार्किंसन वाइट में मैंने बताया था, तो इसलिए उसमें देखने को मिल जाता है। बाकी टैकीकार्डिया और किस जगह देखने को मिल जाता है टैकीकार्डिया, तो वो देखने को मिले सीवियर एनीमिया में देखने को मिल जाता है, सीवियर एनीमिया में। यानी देखिए टैकीकार्डिया वाली कंडीशन आपको याद रखनी है। बाकी किसी माइट्रा टाइगर मशीनों से तो ज़्यादातर पता रहती है, उसके अलावा टाइगर बता रहती है। इससे इसी से आप ला सकते हैं सॉफ्ट S1। सॉफ्ट S1 में क्या करना है, आपको सारी जो कंडीशन है उसको उल्टा कर देना है। टैकीकार्डिया चला उसमें ब्रेडीकार्डिया कर देना है। उसके अलावा यहाँ पे एक तरीके से ट्राइकास्पेड से माइट्रोस्टेशन चला है, वहाँ पे क्या करना है इस तरीके से आपको वो कर देना है, रिगर्जिटेशन कर देना है, माइट्रा रिगर्जिटेशन और ट्राइकास्पेड रिगर्जिटेशन। बड़ी गाड़ी के छोड़ने में मिलता है तो लॉन्ग पीरियड जब हमारा शॉर्ट पीरियड इंटरवल हो गई थी, तो लॉन्ग पीरियड इंटरवल की बात हो रही थी। और उसके अलावा बड़ी गाड़ी कहाँ मिल जाता है, सिक्स साइनस सिंड्रोम मिलता है, हमें ए वी नोट कंट्रोल कर लेता है हमारा सिस्टम। सिक्स साइनस सिंड्रोम में शायद इसमें चर्चा करी है कि नहीं करी, मुझे ध्यान नहीं है उस पिछले लेक्चर में। तो इसमें बताया सिक्स साइनस सिंड्रोम है, वो मैं लिख देता हूँ, जरा ऐसे नोट डिस्फंक्शन होता है। इसमें मिलता है हमारा क्या कहते हैं एक तरीके से हमारा सॉफ्ट S1 ब्रेडीकार्डिया से रिलेटेड है, मेन तो ब्रेडीकार्डिया की बात कर रहे हैं। या फिर सिंपल सी बात है इसमें ईवी नोडल ब्लॉक है, लॉन्ग पीरियड इंटरवल आगे, सिंपल सी बात है ये चीज़ है एक तरीके से देखने को मिल जाती है। इस तरीके तो हमारा S1 के बारे में बातचीत होगी। अब सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है S3 S4 के बारे में बातचीत कर लेते हैं थोड़ा सा। S2 के बारे में बातचीत में चर्चा मैं ढंग से करूँगा। S3 किसमें देखने को मिल देता है, तो मैंने बताया था उसमें, मैंने बताया था कंजेस्टेड हार्ट फेलियर है देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा कहीं डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी होगी, या कहीं एल्कोहल की हिस्ट्री दे सकता है, एल्कोहल में भी देखने को, क्योंकि एल्कोहल से ही मतलब होता है। उसके अलावा थोड़ा सा ध्यान रखें तो क्रोनिक माइट्रल रिगर्जिटेशन में देखने को मिल जाता है, इसमें देखने को मिल जाता है हमारे S3 साउंड।
ये चीज़ है। S4 कहाँ देखने को मिलेगा? S4 देखने को मिलेगा इस तरीके से हमारा आयोटिक स्टीनोसिस में देखने को मिलेगा। ये ध्यान रखना, आयोटिक स्टीनोसिस मेन एग्जाम्पल है इसका। और कहाँ देखने मिलेगा? वो देखने मिलेगा हमारा जैसे इसमें मान के चलो, इसमें इसलिए कि साउंड किस कारण आ रही है कि स्पेस ज़्यादा हो रहा है, वॉल्यूम तेज आ रहा है, ये इसमें डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी हो गई थी। इसमें सिंपल सी बात है, इसमें मेन रूप से स्टीनोसिस का मुकाबला किया जा रहा है, यानी कि इस तरीके से जो प्रेशर है वो ज़्यादा लगाएगा, एट्रिया एट्रिया वाले प्रेशर से रिलेटेड है। तो यदि एरिया कम होगा तो प्रेशर ज़्यादा लगाएगा, तो इसलिए आएगा इसमें ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी होगी या हाइपरट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी कह सकते हैं। इसमें ध्यान रखना, मेन रूप से आपको ध्यान रखना है S3 S4 जो पढ़ाने का मेन उद्देश्य है मेरा, वो ये बताना है कार्डियोमायोपैथी में कौन कौन सी चीज़ क्या मिलती है। डायलेट कार्डियोमायोपैथी में हमारी S3 साउंड मिलती है और S4 साउंड मिलती है हमारी हाइड्रेटेड कार्डियोमायोपैथी में। ये मेन रूप से इंपॉर्टेंट जो मेरे साथ सेकंड ईयर के भी ले रहे होंगे लेक्चर को शायद, तो सेकंड ईयर के लिए बता दूँ, ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कार्डियोमायोपैथी में अंतर में। ज़्यादातर ऐसे डिफरेंस वाले क्वेश्चन काफ़ी आते हैं इस तरीके से। तो हाइपरट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी और डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी में कभी एक इंपॉर्टेंट अंतर पाया जाता है, वो ये है कि इस तरीके से उसमें क्या है, एक तरीके से S3 साउंड है वो तरीके से डायलेट कार्डियोमायोपैथी में देखने को मिल जाता है, और जो हमारा S4 साउंड है वो हाइपरट्रोफिक कार्डियोमायोपैथी में देखने को मिल जाता है। अंतर कारण आपको पता होना चाहिए, मेन तो कारण एक्सप्लेन करना चाहिए। S3 किससे रिलेटेड है? तरीके से वेंट्रिकुलर फिलिंग से रिलेटेड है। तो वेंट्रिकुलर फिलिंग ज़्यादा देखना होगी, डायलेटेड हो जाएगा वेंट्रिकल तो ज़्यादा होगी, जो झींगा का है ऐसे साउंड हमको देखने को मिलेगी। क्योंकि ऐसा साउंड को देखने को मिलेगी हमको, क्योंकि पासिंग जब एरिया है तेरी तो कम हो गया, उसे ज़्यादा जोर लगाना पड़ रहा है, जैसे कि आर्टिफिशियल में भी देखने को मिल रहा है हमें। और कौन सी कंडीशन ज़्यादा जोर लगाना पड़ सकता है? तो हाइपरटेंशन है, जिसमें हाइपरटेंशन में भी एक तरीके से ये लगा सकते हैं। हाइपरटेंशन का मतलब एक तरीके से पेरिफेरल रेजिस्टेंस ज़्यादा हो गया, एक तरीके से थोड़ा बहुत ये भी हो सकते हैं। पेरीफेरल रेजिस्टेंस क्या बात करें, चलो पेरीफेरल रेजिस्टेंस PR से मतलब ये सोच जाएंगे पेरीफेरल रेजिस्टेंस हो गया, वो ज़्यादा हो गया, जिसके कारण क्या हाइपरटेंशन के कारण क्या हो सकता है कि ज़्यादा जोर लगाना पड़ रहा है हमारे एट्रिया को। वेंट्रिकल को भी लगाना पड़ेगा, लेकिन हम एट्रिया की कैसे बात करें, एट्रिया को भी ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा। तो इसलिए S3 S4 में अंतर पूछ सकता है, मतलब ये हमसे तो नहीं, आपसे तो नहीं पूछेगा, लेकिन ये थोड़ा सा पता होने वाला कॉन्सेप्ट है। फिर मैं बात करने वाला हूँ S2 की पूरी तरीके से। तो S2 सबसे इम्पोर्टेंट है हमारे S2 हार्ट साउंड। S2 साउंड के बारे में बातचीत करें तो जब मैंने बताया था S2 साउंड के बारे में, तो वैसे मैंने थोड़ा सा एक तरीके से मैंने, जब मैं ट्राइकस्पिड रिलेटेशन और ट्राइकस्पिड मेटास्टीनोसिस को मैं बताया था कि एक संग नहीं आता, मैं बताया था कि उसके जो क्लोजर होता है वो अलग अलग होता है। तो इसलिए मैं बताया थोड़ा सा, जब इंस्पायरेशन करता है आदमी, इंस्पिरेशन करता है आदमी, तो क्या करता है इस तरीके से, जब उसमें क्या है कि जो ब्लड वॉल्यूम होता है वो इस तरीके से, जो ब्लड वॉल्यूम होता है वो हमारा राइट हार्ट में ज़्यादा हो जाता है। राइट साइड ऑफ हार्ट में ब्लड वॉल्यूम होता है वो ज़्यादा हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है एक तरीके से जो पल्मोनरी ब्लास्ट का क्लोजर होता है वो इतने डिलेड हो जाता है। ये होता है डिलेड हो जाता है पल्मोनरी वाल क्लोजर। तो ये चीज़ पता होनी चाहिए कॉन्सेप्ट, जैसे क्या है पल्मोनरी वाल और आयोटिक वाल होता है, इस तरीके से वो एक संग क्लोज नहीं करते, उनमें टाइम इंटरवल रहता है। अब वो टाइम इंटरवल में याद है नहीं है मुझे, मैं ज़्यादा इंटरेस्ट रहता नहीं है, कोई पूछेगा भी नहीं आपसे टाइम इंटरवल कितना रहता है। मेन चीज़ ध्यान रखना आपसे कि स्प्लिटिंग देखने को मिल जाती है, जो कि आपको इंस्पिरेशन में ज़्यादा देखने को मिल जाएगी, उसमें भी देखने को मिल जाती है, नॉर्मल एक्सपिरेशन में नहीं, जो कि एक्सपिरेशन में कम देखने को मिलेगी। एक्सपिरेशन में एकदम नॉर्मल बिल्कुल अंदर आ जाएगा वापस मामला, इंस्पिरेशन में आपको बढ़ी हुई देखने को मिलेगी। तो सिंपल सी बात है, जिसके कारण जैसे मान लीजिए S1 है, तो S1 के बाद क्या क्या S2 आपको पूरा नहीं मिलेगा, तो S2 आपको बिखरा हुआ मिलेगा किसमें, A2 और P2 में, जिसमें क्या है कि P2 आप बाद में क्लोज हो रहा है, तो ये क्या हो रहा है मेन रूप से क्या होता है डिलेड क्लोजर है इसका P2 का, जिसके कारण क्या देखने को मिल जाता है हमारा S2 स्प्लिटिंग देखने को मिल जाती है। S2 स्प्लिटिंग, ये चीज़ समझ गए। तेरा तो मैं क्या मैं छोटे छोटे लेक्चर अपलोड कर रहा हूँ उसके, मैं अब S2 के बारे में बातचीत करके लेक्चर खत्म करूँगा, फिर मैं मरमर के बारे में लास्ट लेक्चर बात करेंगे। तो S2 स्प्लिटिंग की बात करके चलूँ, तो सिंपल सी बात है, उसमें फिर ऐसे कंडीशन लगा सकते हैं किसकी जगह वाइड स्प्लिटिंग देखने को मिल जाएगी, किसकी जगह नैरो स्प्लिटिंग देखने को मिल सकती है, उस हिसाब से आप लगा सकते हैं हिसाब की क्या क्या कंडीशन देखने को मिलेगी। सबसे पहले मैं बात कर लेते हैं नैरो स्प्लिटिंग की।
नैरो स्प्लिटिंग वो S2 है, वो किस किस जगह आपको देखने को मिलेगी, जिसमें कुछ हद तक पैराडॉक्सिकल स्प्लिट भी आते हैं काफ़ी बार, क्योंकि जो वाल्व है तरीके से पास जाने लग जाता है, जिसके कारण क्या है कि तरीके से नैरो स्प्लिटिंग है। तो नैरो स्प्लिटिंग आपको यहाँ पे कुछ जगह आपसे देख सकते हैं पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग। पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग क्या होता है ऐसा कहते हैं, नैरो स्प्लिटिंग एक्सप्लेन कर देता हूँ मैं। जो A2 और P2 है, इसके बीच में जो गैप है इस तरीके से वो कम होने लग जाते हैं, A2 P2 की तरफ आसपास पहुँच रहा है। तो इस तरीके ये चीज़ है नैरो स्प्लिटिंग। उसके अलावा पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग में क्या होता है, पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग में अलग फाइंडिंग है। इसमें बात करें चलो तो जो A2 है वो P2 से भी आगे निकल जाता है। जैसे A2 लेट होते होते इतना ज़्यादा हो गया कि वो P2 से भी आगे निकल गया, बढ़ते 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 ये यहाँ आ गया हमारा A2। तो ये आती है पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग। होगी नॉर्मल केस में तो P2 बाद में होना चाहिए था, A2 पहले होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे क्या कि A2 बाद में आ रहा है, P2 पहले आ रहा है। ये होती है पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग, यदि आपसे टर्मिनोलॉजी पूछा जाए तो। फर्स्ट ईयर मेंशन कर रखी है इसलिए मैं बता रहा हूँ ये। तो इसीलिए बात की जाए पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग, और इसमें बात की जाए तो पहले कंडीशन आती है नैरो स्प्लिटिंग में, वो आती है हमारी आयोटिक स्टेनोसिस। आयोटिक स्टेनोसिस में क्या होता है, तेरे डिलेड क्लोजर होता है तरीके से, क्योंकि सिंपल सी बात है, उसको ब्लड निकालना, ब्लड एक तरह आराम से तो निकल नहीं रहा, धीरे धीरे निकल रहा, क्योंकि वो बाल छोटा हो गया हमारा, इसलिए क्या होगा, डिलेड क्लोजर हो गया एक तरीके से, डिलेड क्लोजर ऑफ A2, जिसके कारण क्या है, पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग में देखने को मिल जाती है, नर्व स्प्लिटिंग में देखने को मिल जाती है। बाकी मैंने बताया था S4 वाली फंडिंग है, वो आप थोड़ा सा याद रखें। आयोटिक स्टेनोसिस की चर्चा कर रहा हूँ, तो जब मैं मनवर कराऊंगा तब इसकी चर्चा करूंगा, अभी तो मैं खाली स्प्लिटिंग की चर्चा कर रहा हूँ। उसके अलावा हमको देखने को मिल सकती है एक तरीके से पेटेंट डक्टर आर्जिकोरियासिस। पेटेंट डक्टर आर्टियोसिस में कैसे देखने को मिलती है, तो पेटेंट डक्टर आर्टियोसिस सीधा जवाब है आपका कि वहाँ में देखने को मिला हमने जो एक तरीके से लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर, या फिर एक तरीके से आप नैरो स्प्लिटिंग को सीधा जोड़ सकते हैं लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर से, क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर में आपको क्या हुआ, एक तरीके से A2 क्लोज लेट होगा, लेफ्ट वेंट्रिकुलर वो किसी भी कारण से आर्टिक स्टीनोसिस पैराकंडक्टर आर्टियोसिस में क्या होता है, जो हमारा जो फ्लो है एक तरीके से ब्लड का, वो इस तरीके से किस में करने लग जाता है, एक तरीके से जो इस तरीके से अयोटा की से की जगह हमारा लेफ्ट से एटीएम लेफ्ट जो लेफ्ट की साइड जो ऐसे प्योर ब्लड जाना था, वो तेरे पल्मोनरी वाली जगह ट्रांसफर होने लग जाता है, जिसके कारण का तेरे फेलियर डेवलप होगा, तेरे लेफ्ट वेंट्रिकल फेलियर, क्योंकि सिंपल सी बात, जितना ब्लड पंप करना चाहिए था वो इतना कम कर नहीं पा रहे हो काफ़ी सारा एरिया, क्योंकि लेफ्ट साइड में प्रेशर ज़्यादा होता है और राइट साइड में कम होता है। जैसे एक तरीके डायग्राम बना के बताऊँ एक तरीके से, तो एक तरीके से जैसे मैं खाली वेंट्रिकल का डायग्राम बना दूँ, तो एक तरीके राइट वेंट्रिकल लेफ्ट वेंट्रिकल है, इससे एक तरीके निकली, तो इसलिए इसको सीधा जाना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे हमारा डक्टर आर्टियोसिस पेटेंट है, जैसे ये हमारा पेटेंट हो रखा है, अभी बर्न टूटा नहीं है, तो पेटेंट हो रखा है, जिसके कारण क्या है कि फ्लो इसके साथ साथ इसमें भी जाने लग जाता है, जिसके कारण क्या है नेट फ्लो इस तरीके से कम हो जाएगा, नेट फ्लो आउट ऑफ लेफ्ट वेंट्रिकल क्या होगा एक तरीके से कम हो गया, क्योंकि लेफ्ट आउट ऑफ लेफ्ट वेंट्रिकल तो कम नहीं हुआ, नेट फ्लो इन क्या कहते हैं लेफ्ट साइड, या सिस्टेमिक सर्कुलेशन, क्या है सिस्टेमिक सर्कुलेशन में कम हो गया, जिसके कारण क्या सिम्टम आया, लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर के। ये चीज़ बतानी चाहिए, बाकी चर्चा हम लेफ्ट उसमें तब वो करेंगे जब करेंगे तो पेटेंट डॉक्टर हार्डियोटर, हालांकि पीडिया में चर्चा करने वाली चीज़ है ये तो उसमें जो है चर्चा होगी, या एम्ब्रियोलॉजी में आया तो एम्ब्रियोलॉजी में चर्चा कर लेंगे, ये चीज़ है। तो इसके बारे में हमने बातचीत कर ली है। उसके अलावा एक और कंडीशन आती है, वो आती है एक तरीके से क्या हमारी सर्वाइवल एओर्टिक स्टीनोसिस, जिसको क्या कारण क्या होता है, हाइपरट्रॉफी के कारण होता है। जैसे कि किसमें मैंने बताया था, हाइपरट्रॉफी कार्डियोमायोपैथी भी मैंने बताई थी, S4 आती है। वो क्यों आते हैं, क्योंकि सिंपल सी बात है, जो हमारा क्या होता है इधर आर्टियर जब होता है तरीके से कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो उसमें ऑब्स्ट्रक्शन आने के कारण हमारी साउंड बढ़ जाती है। इसमें भी ऐसे ही हो रहा ऑब्स्ट्रक्शन आ रहा है, तो मानी चले ऐसा हो सकता है कि वाल्व से पहले क्या होता है ऑब्स्ट्रक्शन आ जाए, जो कि किसको रेप्लिकेट करेगा, हमारे आयोटिक स्टेनोसिस को रेप्लिकेट करेगा। तो हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी में तो कर रहा था, तो ऐसे ही इसमें ये चीज़ देखना मिलेगा, तो जैसे आयोटिक जो हाइपर कार्डियोमायोपैथी में ध्यान रखें, ये तो S4 साउंड आपको देखने को मिलेगी, और क्या देखने को मिलेगा एक तरीके से आपको जो है वो नैरो स्प्लिट आपको देखने को मिलेगा। चलिए ये चीज़ आप पता लग गई आपको।
भूलना नहीं है। लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी आपको लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेलियर मेन चीज़ आपको याद रखना है, ये चीज़ तो आपको नहीं भूलनी है। फिर हम पे आते हैं जो छोटे मोटे कॉन्सेप्ट बचे हैं वो, चलिए इसमें कवर करने का प्रयास करते हैं, फिर अपना वेस्ट होगा हमारा। तो इसलिए फिर मैं बात करना हूँ इस तरीके से वाइड स्प्लिट S2 की। वाइड स्प्लिट S2 किस में देखने को मिलेगी? वाइड स्प्लिट S2 देखने को कब मिल सकती है? जब पल्मोनरी वाल्व है इस तरीके से क्लोज, इस तरीके से लेड क्लोज हो रहा है, या फिर इस तरीके से जो हमारा अयोटिक वाल्व है वो जल्दी क्लोज हो जा रहा है। अयोटिक वाल्व जल्दी क्लोज कब हुआ? जब उसमें क्या ब्लड ही कम आ रहा है, तब क्लोज होगा जल्दी। सिंपल सी बात है, तब क्लोज होगा। तो इसलिए क्या है कि ब्लड किस में कम हो सकता है? इस तरीके से ब्लड इन लेफ्ट वेंट्रिकल कब कम हो सकता है? माइट्रल रिगर्जिटेशन हो, जैसे माइट्रल रिगर्जिटेशन में लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड कम हो गया, जिसके कारण क्या होगा इस तरीके से जो A2 है वो जल्दी क्लोज हो गया। सर क्या कहते हैं, जल्दी को क्या करेंगे वो, जस्ट क्लोज, रैपिड क्लोज हो सकते हैं, रैपिड क्लोज हो गया इस तरीके से, जिसके कारण क्या कहते हैं पहला क्लोज हो गया तो स्प्लिटिंग बढ़ जाएगी। सिंपल सी बात है, इसमें बताने वाला चीज़ है नहीं। उसके अलावा क्या कि वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट भी आ सकता है हमारा, उसमें भी क्या चीज़ देखने को मिलेगी? उसमें ये चीज़ दोनों देखने को मिलेगी। वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट में बात करके चलें तो एक तरीके से लेफ्ट एट्रिया, लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड किस में जाने लग जाएगा? हमारा राइट एट्रियम में, राइट वेंट्रिकल में जाने लग जाएगा, जिसके कारण क्या है तो A2 तो रैपिड क्लोज होगा, तो उसमें ब्लड कम है, और P2 और डिलेड क्लोज हो जाएगा क्योंकि उसमें ब्लड ज़्यादा आ गया। इस तरीके से ये चीज़ समझ गए? इस तरीके से P2 रैपिड क्लोज होगा, A2 रैपिड, और P2 डिलेड क्लोज होगा, ये चीज़ है। बाकी एक कंडीशन आपसे पूछा जा सकता है, वो आता है फिक्स्ड स्प्लिट सेकंड अल्ट्रासाउंड। फिक्स्ड स्प्लिट सेकंड अल्ट्रासाउंड मिलती है एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में। अब एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में क्यों देखने को मिलती है? क्योंकि सिंपल सी बात है, प्रेशर ग्रेडियंट में अंतर लेफ्ट और राइट में वहाँ पे भी होता है, लेकिन वो होता बहुत कम है। तो ये क्या है कि तरीके से ये नलीफाई हो जाता है इंस्पिरेशन के टाइम पे, क्योंकि इंस्पिरेशन के टाइम में मैंने बताया था कोई राइट एट्रियम में ब्लड ज़्यादा आ जाता है, जिसके कारण क्या है कि तरीके से जो क्या होता है, इस तरीके से जो हमारा क्या होता है, जो हमारी स्प्लिटिंग है वो ज़्यादा बढ़ी हुई देखने को मिलती है। तो ये क्या करता है, ऑन इंस्पिरेशन जो शंट होता है वो क्या होता है, एक तरीके से डिस्टर्ब हो जाता है। एक तरीके से ये चीज़ आप ध्यान रखते हैं, ATS सेप्टल डिफेक्ट में हमको फिक्स्ड स्प्लिट सेकंड अल्ट्रासाउंड देखने को मिलती है।